नमस्कार दर्शक बंधु पाणीपाग अपडेट रे आपनको स्वागत। दर्शक बंधु राज्यर अनेक जिले में प्रबल वर्षा झड़ वर्षा देखा मिलूँ। वर्तमान स्थिति में पाणीपाग को लेकिन आसला बड़ खबर। ओडिशार विभिन्न अंचल में प्रबल वर्षा हेबो, मारिब वज्रपात झड़ तोफान वर्षा नहीं अनेक जिला को वर्तमान अलर्ट मोड को रखा जाइछि। तेज केउ जिले में प्रबल वर्षा हेबो एवं लघुचाप को लेकिन कौन रही बड़ खबर आसतु आज वीडियो सबकि आलोचना करवा विंडोडिया चैनल माध्यम। दर्शक बंधु समुद्र वर्तमान बादल खंड उपकूल ओडिशा आड़ को माड़ी आसुछि। वर्तमान स्थिति में दक्षिण भारत ही स्टार्ट हेबो मौसुमीर अग्रगति एवं वर्तमान स्थिति में आपड़ देखंतु गंजाम गजपति एवं कंधमाल जिलार केतेक अंचल में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबो। या सहित मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा ता सहित जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा जाजपुर कटक खोर्धा नयागढ़ पुरी एमतीक जो रोचे आपंकर मयूरभंज बालेश्वर यार आखपाख अंचल में मध्यमु प्रबल वर्षा हेबो। आज भुवनेश्वर कटक मध्यमु प्रबल वर्षा होगापाई पाग अनुकूल हो पारे। या सहित दर्शक बंधु बौद्ध ता सहित ढेंकानाल अनुकूल वर्षा होबार आशा रही। वर्तमान स्थिति में वायुर चलन आप देखु दर्शक बंधु दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु जो अग्रगति में सामान्य विराम देखा मिलूला वर्तमान पुणी थे ताहा अग्रगति हेबो एवं आगामी दिन में राज्यर देशर विभिन्न भाग में वर्षा हेबो। जो वायु आप देखु जो वायु म्यांमार आड़ को चली जाऊला ताहा धीरे धीरे ओडिशा दायी देशर विभिन्न भाग में प्रवेश करिबो। किंतु एबे भी सामान्य पश्चिम वायु रहुछि। आज ओडिशार विभिन्न अंचल में प्रबल अति प्रबल गुळुगुळी जनजीवन अस्तव्यस्त करिछि, विशेष करिकि आपनकर उपकूल ओडिशा दर्शक बंधु। किंतु वर्तमान स्थिति में आप देखु धीरे धीरे पूर्वाण वायु ओडिशा मध्य को जीव जहाँपाई कि आपनकर 11 तारिख राज्यर विभिन्न अंचल में बदल जीव पाणीपागर मिजाज। तो ये दर्शक बंधु वर्तमान बंगोपसागर गोटे गोटे घूर्णिबल सृष्टि होती किंतु ये घूर्णिबल अधिक शक्तिशाली होबार आशा ना। किंतु 13 कि 14 तारिख बेलू जो घूर्णिबल सृष्टि हेबो यह सामान्य वर्षा बढ़ापी पाग अनुकूल हो पारे। किछि मॉडल मानकर पूर्वानुमान अनुसार दर्शक बंधु दक्षिण भारत ही वर्षा आरंभ हो आप मोबाइल स्क्रीन देखु प्राय 12 ରୁ 14 तारिख मध्य ओडिशार विभिन्न अंचल में वर्षा बढ़िबो। किंतु 17 ରୁ 21 तारिख राज्यर समस्त जिले में प्रबल बा घमाखोट वर्षा हबार आशंका रही बोली जहाँ वर्तमान वायुर चलन माध्यम जना पड़ुछि। कारण यही समय मध्य जो रोचे आंध्र प्रदेश नहीं म्यांमार मध्य गोटे लघुचाप केन्द्र सृष्टि हो पारे जहाँ मौसुमी वायु अधिक सक्रिय हेबो जहाँपाई कि ओडिशा रे वर्षा हेबो। खाली ओडिशा नुहे पश्चिमबंग ता सहित बिहार छत्तीसगढ़ एमतीक जो रोचे आंध्र प्रदेश तमिलनाडु कर्णाटक गोवा केरल ता सहित गुजरात पर्यटन प्रबल वर्षा होगापाई पाग अनुकूल हो पारे। सेहीपरि जेपीएस मॉडल आकलन करुछि। आप मोबाइल स्क्रीन देखु म्यांमार नहीं आप उत्तर आंध्र प्रदेश मध्य गोटे लघुचाप केन्द्र सृष्टि हो पारे जार प्रभाव में ओडिशा समेत देशर विभिन्न भाग में वर्षा दर्शक बंधु बढ़िबो। वर्षा बढ़िबा समय गुळुगुळु सामूहिक भाव में आश्वस्त मिल पारे। जो सृष्टि होगा जाऊा लघुचाप दर्शक बंधु प्रथमे पूर्वर पश्चिम को जीव यही जीव दर्शक बंधु प्राय गुजरात आड़ को जीव जहाँपाई कि गुजरात पर्यटन प्रबल वर्षा होगापाई पाग अनुकूल हो पारे। मुझे आपको दुईटी दृश्य देखा चाहिए ECMWF मॉडल यूरोपर यही मॉडल ता सहित ग्लोबल जो सिस्टम रही जीपीएस दुई सिस्टम आकलन अनुसार दर्शक बंधु देशर विभिन्न भाग में प्रबल अति प्रबल वर्षा आगामी 15 दिन में देखा मिल पारे। दुई मॉडल आकलन करुछंती ओडिशार विभिन्न जिले में प्रबल वर्षा हेबो। उत्तर पूर्व राज्य सहित दक्षिण भारत सबुठी वर्षा होगापाई पाग अनुकूल हो पारे। तेज दर्शक बंधु आगामी 14 दिन डाटा जदि देखा प्राय जो रोचे आपंकर नाब्जी मॉडल यह आकलन करुछि ओडिशा रे प्रबल वर्षा हेबो। ओडिशा पश्चिमबंग छत्तीसगढ़ आंध्र प्रदेश ता सहित गोवा महाराष्ट्र जो रोचे तेलंगाना विदर्भ यही सब स्थान मानक प्रबल वर्षा रही पारे। उत्तर पूर्वांचल गुड़िकर हल्का मध्यम वर्षा देखा मिल पारे। मोटामोटी कह दर्शक बंधु 11 तारिख पाग परिवर्तन हम 13 ରୁ वर्षा बढ़ 15 ରୁ प्रबल वर्षा
ବର୍ଷା ବଢ଼ିବା ପାଇଁ ପାଗ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଅନୁକୂଳ ହୋଇଯାଇପାରେ। ମୋଟାମୋଟି କହିବାକୁ ଗଲେ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ ରଜ ପାଗ ରହିବ। ଏଥର ଆପଣ ରଜ ଆରାମରେ କଟାଇ ପାରନ୍ତି। ତେବେ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ ଓଡ଼ିଶାର ସମସ୍ତ ପାଣିପାଗ ଖବର ପାଇଁ ଆପଣ ନିଶ୍ଚିତ ଉପରେ ୱିଣ୍ଡୋଡିଆ ଚ୍ୟାନେଲ ସହିତ ଜଡ଼ିତ ହୋଇ ରୁହନ୍ତୁ। ଆଜି ପାଇଁ ଏତିକି, ନମସ୍କାର, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।